बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर, कैसे हो? ठीक हो? जहाँ रहो खुश रहो, आबाद रहो। तो व्यूवर, आज की वीडियो बहुत ही कमाल की होने वाली है, क्योंकि आज मैं बताने वाला हूँ कि अपने तोते को काला चना कैसे खिला सकते हैं। काफ़ी दोस्त हमारे परेशान होते हैं, उनको पता नहीं होता है, तो वो हमसे पूछते रहते हैं। तो आज मुकम्मल तौर पर इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आपके पास छोटा बेबी पैरेट है या बड़ा बेबी पैरेट है, आप उसको किस तरह खुराक जो है खिला सकते हैं। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और घंटी के बटन को प्रेस कर दें, क्योंकि जो भी मैं नई वीडियो डालूं आप तक नोटिफिकेशन हमेशा की तरह जो है पहुंचती रहे। तो व्यूअर, वीडियो आपने पूरी देखनी है, वीडियो को आपने बिल्कुल भी मिस नहीं करना है, क्योंकि आप पूरी वीडियो देखेंगे तो आप समझ पाएंगे ना। जब आप वीडियो भी पूरी नहीं देखेंगे तो आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा। तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। भले आपका बेबी पैरेट छोटा है, आपका बेबी पैरेट बड़ा है, तो आप उनको कैसे काला चना खिला सकते हैं, इसका बहुत ही आसान तरीका है। तो आज मुकम्मल तौर पर इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप कैसे इनको दे सकते हैं। तो चलें, ये मेरे पास काला चना पड़ा हुआ है, ये देख लें। आप भी ख़रीद सकते हैं। ये बहुत शौक़ से खाते हैं। यार छोड़ें ऊपर चढ़ गए हैं आप तो। अच्छा, ये जो हैं आप इनको बहुत ही खिला सकते हैं। भले आप इसको ब्रीड करा रहे हैं, बिल्कुल आपका छोटा बेबी पैरेट है या आपका बड़ा बेबी पैरेट है, तो इनको आप खिला सकते हैं। मैं तरीका बताऊंगा कि आप कैसे इनको खिला सकते हैं, क्योंकि ये चना है, काला चना है, तकरीबन ये 200-250 रुपए का जो है इसका किलो मिल जाता है। तो इसको खिलाने का जो तरीक़ेकार है ये मैं आपको बताऊंगा कि आप इनको कैसे खिला सकते हैं। आपका बेबी पैरेट तकरीबन 2-2.5 महीने का है, तो आप उनको खिलाना चाहते हैं चना, क्योंकि ये बहुत ही ताकतवर चीज़ है और उसके लिए काफ़ी ये फ़ायदेमंद है, क्योंकि इससे जिस्म का खून भी बढ़ता है और तैयार भी जल्दी हो जाता है। तो इसका जो तरीक़ेकार है, आप इसको पानी में भिगो कर रखेंगे। कम से कम जो है इसको 16 घंटे आप रखेंगे। 16 घंटे के बाद जो है ये बिल्कुल जो है ये गल जाएगा। जैसे ये गल जाएगा तो अपने बेबी पैरेट को आप खिला सकते हैं। बिल्कुल इसको आप दिन में 2-3 मरतबा आप इनको ये खिलाएं काला चना, तो उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है। अच्छा, आपका बेबी पैरेट बड़ा है, 10 महीने का है, 8 महीने का है, तो आप उनको खिला रहे हैं, तो आप परेशान हैं कि हम किस तरीके से जो है इसको खुराक खिलाएं। तो आप ऐसा करें, इनको पानी में भिगो कर रखें। तो तकरीबन जो है ये 12 घंटे पानी के अंदर पड़ा रहे। 12 घंटे के बाद जो है ये हल्का सा जो है गल जाएगा। तो उसके बाद जो है आप अपने तोते को खिलाएं, तो उनके लिए ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि ये चना खिलाने से काफ़ी फ़ायदा होता है। एक तो ये बीज है, ये शौक़ से खाते हैं। दूसरे नंबर पर ऐसा होता है कि आपका तोता बिल्कुल कमज़ोर है, कोई खुराक अच्छे तरीके से नहीं खा रहा है, तो चना वो बहुत ही अच्छे तरीके से और शौक़ से खाएगा ये, क्योंकि इनकी बहुत ही शौक़ की चीज़ होती है, तो इसको ये बहुत ही शौक़ से खाते हैं। का जो बेबी पैरेट है बिल्कुल तैयार है, तो आप उसको चना खिलाना चाहते हैं तो आप उसको पानी में भिगो कर भी दे सकते हैं और सादे चना भी उनको दे सकते हैं। वो खा लेगा और बहुत ही आसानी से खाएगा, तो उसमें कोई जो है हर्ज वाली और परेशानी वाली बात नहीं होगी। तो अच्छा व्यूअर, क्योंकि चना भले आप इसको ब्रीड करा रहे हैं, भले आपका तोता कोई भी सीज़न है, भले सर्दी है भले गर्मी है, ये ऐसी खुराक है कि आप इनको दे सकते हैं। भले सर्दी में इसको खिलाएं, इनके लिए फ़ायदेमंद होता है, और गर्मी में आप इनको खिलाएं, इनके लिए वो चीज़ फ़ायदेमंद होती है। तो चना जो है आप इनको बिल्कुल ज़्यादा से ज़्यादा खिलाया करें, क्योंकि इनकी सेहत के लिए अच्छा होता है और ये शौक़ से खाते हैं। भले ब्रीड का सीज़न है, जिस भाई का तोता बिल्कुल ब्रीड नहीं कर रहा है, तो आप बिल्कुल उसको ज़्यादा से ज़्यादा जो है आप चना खिलाएं, क्योंकि आप उसको जितना भी चना खिलाएगा तो उसमें ताकत आएगी और वो ब्रीड पे शुरू हो जाएंगे। तो ये चने के काफ़ी फ़ायदे होते हैं। ये बाज़ार से जो है बहुत ही सस्ता है, 200-250 रुपए का जो किलो है इनका मिल जाता है। तो बिल्कुल आप इनको खिला सकते हैं, क्योंकि ये इतना महंगा भी नहीं है, तो ये खुराक भी अच्छी है। तो आपका बेबी पैरेट जैसे 2-2.5 महीने का है, तो आप उनको चने की दाल भी खिला सकते हैं, तो वो भी पानी में भिगो कर जैसे गल जाए तो उनको आप दे सकते हैं, तो वो जो है उनको बहुत ही शौक़ से खाते हैं। तो किसी भाई का तोते के बारे में मसला होता है, कोई चीज़ मेरे से तोते के बारे में पूछना चाहता है, तो बिल्कुल मेरे से पूछ सकता है, मेरे से रब्ता भी कर सकता है। इंशाल्लाह मैं उस भाई को ज़रूर जवाब भी दूंगा, और उसके तोते के साथ कोई भी मसला होता है तो मैं ज़रूर बताऊंगा।
تو ویور میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے آپ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے بٹن کو پریس کر دیں، کیونکہ جو بھی میں نئی ویڈیو ڈالوں آپ تک نوٹیفیکیشن جو ہے ہمیشہ کی طرح پہنچتی رہے۔ السلام علیکم۔